हेलो गाइस, वंस अगेन वेलकम बैक टू माय चैनल मोमेंट्स टू मेमोरीज। आज हम लोग हैं गुवाहाटी में और हम लोग ने प्लान किया है पूनो एडवांस जाने के लिए। या फिर आप कह भी सकते हैं फैमिली एंटरटेनमेंट सेंटर और गेमिंग जोन इन गुवाहाटी। चलिए फिर थोड़ा देर के बाद मिलते हैं, वहाँ एकदम मज़ा करेंगे, एंजॉय भी करेंगे। फाइनली गाइस हम लोग पहुँच चुके हैं पूनो एडवांस। चलिए अब एडवेंचर करते हैं और ट्रैम्पोलिन भी करते हैं। चलो बस। सो गाइस, सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर रजिस्टर करना पड़ेगा। उसके बाद आप लोगों को टोकन मिलेगा, देख सकते हैं यानी यहाँ पे आप लोग। और आफ्टर डैट आप सभी को ये टोकन लेकर दूसरा काउंटर पे जाके कार्ड बनाना पड़ता है और वहाँ पर रिचार्ज भी करना पड़ता है, यानी कि पर पर्सन 1000, जो कि स्टार्टिंग प्राइस है। इससे आप लोग ट्रैम्पोलिन और एडवेंचर कर सकते हैं 90 मिनट्स तक। सो गाइस, हम लोगों ने 3000 का रिचार्ज किया। अपार्ट फ्रॉम ट्रैम्पोलिन और एडवेंचर हम लोग को मैड व्हील्स और स्कीटल्स भी करना है, इसीलिए। और हाँ, यहाँ पे 7 इयर्स एंड अबव ही अलाउ है, उससे नीचे अलाउ नहीं है। और हाँ, आप लोगों को सक्स भी लेना पड़ता है, जो कि 80 रुपीज़ है, क्योंकि यहाँ पर ग्रिप वाला सक्स मिलता है फॉर अ सेफ्टी। आप लोग देख सकते हैं इसका चेहरा पे खुशी, कितना खुशी हो रहा है ये ट्रैम्पोलिन एडवेंचर करने के लिए। अच्छा लगा रहा है अभी, देखिए। और हाँ, यहाँ पर इतना वेल सेटअप किया है कि सूरज सब अवेलेबल है और मेडिकल टीम भी सब अवेलेबल है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर सूरज। और हम लोग एंट्री करने वाला है, जैसे यहाँ पर देखिए मेरा दोस्त रेडी हो चुका है, अब ऊपर जा रहा है। ये किधर गया दोस्त? हाँ, जल्दी जाओ, जल्दी जल्दी। गुड। ये देखिए एंट्रेंस के बाद आप सभी को स्क्रीन पर शो कराएगा सेफ्टी मैसेज, जो जैसे कि हाउ टू जंप, वहाँ पर ट्रैम्पोलिन में कैसे जंप करे या किस तरह से करना है। वहाँ पर कुछ भी हो सकता है, जैसे कि फ्रैक्चर वगैरह हो जाता है, हड्डी टूट जाता है, इसीलिए सेफ्टी मेजर्स यहाँ पर पहले दिखाएगा। इतना ही नहीं, आगे वॉलंटियर गाइड भी करेगा कैसे जंप करना है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर आगे वीडियो में देख सकते हैं। और इन्जॉय कीजिए ये ब्लॉग। कैसा लगा प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। अगर आप लोग फेसबुक में देख रहे हो तो प्लीज़ फॉलो माय पेज। सो गाइस, हम तो रील्स में देखते देखते यहाँ तक पहुँच गए। अब आप लोग की बारी है, अब भी जाइए, एंजॉय कीजिए और कैसा रहा एक्सपीरियंस शेयर कीजिए।
गाइस जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर क्लाइंबिंग 3 लेवल तक है, इजी, मीडियम और हार्ड। मैंने मीडियम किया है। अगर आप लोग यहाँ जाना चाहते हो तो कौन सा लेवल करेंगे प्लीज़ कमेंट कीजिए, कौन सा करना चाहते हैं। ये देखिए गाइस, मेरा दोस्त पुणे में जाके मौत का कुआं का शो दिखा रहा है, देखिए। ये देखिए गाइस, मैंने पूरा स्कीटर्स गिरा दिया। सो गाइस, आप लोग यहाँ आकर भी इंजॉय कर सकते हैं। यार देखिए, ये 3D राइड वगैरह कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए पूरा एकदम, मेरा दोस्त ने तो 5 स्टार रेटिंग दे दिया। अब आप लोग की बारी है, आप लोग भी आइए यहाँ पे इंजॉय कीजिए, रेटिंग दीजिए और फीडबैक देना मत भूलिएगा। हम लोग को तो बहुत मज़ा आया आप लोगों के बारे में। और हाँ, स्पेशली यहाँ पे किड्स जोन के लिए भी है। यहाँ पर ये देख सकते हैं आप लोग, ये पूरा किड्स जोन है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर छोटा बच्चा खेल रहा है, देखिए। अगर आप लोग को यहाँ पे खेलते खेलते भूख लग जाए तो यहाँ पे रेस्टोरेंट फास्ट फूड जैसा भी है। यहाँ पे आप लोग यहाँ पर आकर खाना ऑर्डर करके खा सकते हैं। यहाँ पे देखिए, ये रहा मेन्यू कार्ड, मेरा दोस्त दिखाएगा अभी। ये देखिए, आइए एंजॉय कीजिए, खाना भी खाइए। और हाँ, इतना ही कहना चाहता हूँ, मेरा चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।